Hello friends, today we will do line by line Hindi explanation of page number 5 of chapter number 1, A Triumph of Surgery. We could hardly believe it when the brandy came to put a final edge on Tricky's constitution. For a few nights, the fine spirit was rolled around, inhaled, and reverently drunk. हम बड़ी मुश्किल से विश्वास कर सके जब उसकी संपूर्ण शरीर रचना के लिए ब्रांडी आई. कई रातों तक शराब के दौर चलते रहे, उसकी भाप ली जाती रही और उसे सम्मान पूर्वक पिया जाता रहा. There were days of deep content, starting well with the extra egg in the morning, improved and sustained by the midday wine and finishing luxuriously round the fire with the brandy. वे गहरे संतोष के दिन थे. सुबह अतिरिक्त अंडों से शुरू होकर उसका सुधरा हुआ रूप, दोपहर में शराब के साथ और रात को आग के पास बैठकर ब्रांडी पीने के साथ समाप्त होता था. इट वॉज अ टेम्पटेशन टू कीप ट्रिकी ऑन एज अ परमानेंट गेस्ट, बट आई न्यू मिसेस पेम्फ्रे वॉज सफरिंग एंड आफ्टर अ फॉर्टनाइट felt compelled to phone and tell her that the little dog had recovered and was awaiting collection. Tricky की स्थाई रूप से मेहमान बनाकर रखना एक आकर्षण था, लेकिन मैं जानता था कि श्रीमती पेम्फ्रे पीड़ित है और एक पखवाड़े दो सप्ताह के बाद मैं उसे फोन करके यह बताने के लिए बाध्य हो गया था कि उसका कुत्ता स्वस्थ हो चुका है और माँ से ले जाने की प्रतीक्षा कर रहा था. Within minutes, about 30 feet of gleaming black metal drew up outside the surgery. The chauffeur opened the door and I could just make out figure of Mrs. Pemfrey almost lost in the interior. Her hands were tightly clasped in front of her. Her lips trembled. Oh, Mr. Harrier, do tell me the truth. Is he really better? कुछ ही मिनटों में 30 फुट लंबी काले रंग की चमकदार कार उसके शल्य चिकित्सा कक्ष के सामने आकर खड़ी हो गई. चालक ने दरवाज़ा खोला और मैं समझ गया कि श्रीमती पेम्फ्रे की आकृति कार में अंदर छुपी हुई थी. उसके हाथ कस करके आगे बंधे हुए थे, उसके होंठ कांप रहे थे. अरे श्रीमान हैरियट, मुझे सच्चाई बताइए, क्या वह वास्तव में पहले से बेहतर है? Yes, he's fine. There's no need for you to get out of the car. I will go and fetch him. हाँ, वह ठीक है. आपको गाड़ी से बाहर आने की आवश्यकता नहीं है. मैं जाकर उसे ले आता हूँ. I walked through the house into the garden. A mass of dogs was hurtling round and round the lawn in their midst. Ears flapping, tail waving, was the little golden figure of Tricky. मैं घर से चलकर बगीचे में गया. कुत्तों का एक झुंड आंगन में तेज गति से चक्कर लगा रहा था और उनके बीच में कान फटकारता हुआ, पूंछ हिलाता हुआ छोटे ट्रिकी का सुनहरा रूप भी था. In 2 weeks, he had been transformed into a lithe, hard-muscled animal. He was keeping up well with pack,
stretching out in great bounds, his chest almost brushing the ground. 2 सप्ताह में ही वह लचीले अंगों और कठोर मांसपेशियों वाला पशु बन गया था। वह लंबी लंबी छालांगे लगाने वाला सुअरों के साथ अच्छी प्रतियोगिता कर रहा था और उसकी छाती लगभग जमीन के साथ रगड़ खा रही थी। I carried him back along the passage to the front of the house. The chief was still holding the car door open and went tricky. Sob. His mistress, he took off from my arms in a tremendous leap and sailed into Mr. Pemfrey's lap. मैं गलियारे के अंदर से उठकर घर के सामने ले आया। चालक अभी भी गाड़ी का दरवाजा खुला रखे हुआ था। ट्रिकी ने जब अपनी मालकिन को देखा, उसने मेरी बाहों में से जोरदार छलांग लगाई और श्रीमती पेम्फ्री के गोद में जा गिरा। She gave a startled ooh and then had to defend herself as he swung over her. और तब उसे अपनी रक्षा करनी पड़ी क्योंकि वह उसके ऊपर चढ़ गया। Licking her face and barking, उसके चेहरे को चाटने लगा और उस पर भौंकने लगा। During the excitement, I helped the chauffeur to bring out the beds, toys, cushion, coats and bowls, none of which had been used. As the car moved away, Mrs. Pemfrey leaned out of the window. Tears shone in her eyes. Her lips trembled. Oh, Mr. Harriot, she cried. How can I ever thank you? This is a triumph of surgery. इस उत्तेजना के दौरान मैंने बिस्तरों, खिलौनों, सिरानों, कोटों और कटोरों को बाहर लाने के लिए कहा, जिनका बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया गया था। जैसे ही कार जाने लगी, श्रीमती पेम्फ्रे खिड़की से बाहर देखने लगी। उसमें से आंसू चमक रहे थे, उसके होंठ कांप रहे थे। ओह श्रीमान हैरियट, वह चिल्लाई, मैं कभी भी आपका धन्यवाद कैसे कर पाऊंगी? मैं समझ नहीं पा रही हूँ। यह उसने कहा कि यह शल्य चिकित्सा की विजय थी। थैंक यू फ्रेंड्स, द चैप्टर इज ओवर।